हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो आज आपकी रिक्वेस्ट पे हम ये वीडियो देख रहे हैं और वीडियो है एशियन पेंट्स वे द हार्ट इज सीजन टू फीचरिंग सुशांत सिंह राजपूत। तो फ्रेंड्स, जैसे आप लोग बता रहे थे तो उससे पता चला है कि ये एशियन पेंट्स की शायद एड है और उसमें सुशांत सिंह राजपूत हैं और वो मेरे ख्याल से अपना घर घर है जो वो दिखा रहे हैं इसमें। तो आपने कहा कि ये आप करो उनकी याद में, तो हम करना तो नहीं चाहते थे पर बिकॉज इतनी रिक्वेस्ट आपने भेजी तो हमने कहा करते हैं। पर बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि जो इंसान चला गया और आप जब इसमें देखते हो ना तो ऐसे लगता है जैसे वो यहीं पर है, क्योंकि वीडियो में इतना वो लगता है कि जैसे आपके सामने ही होगा। तो वो बहुत टफ होगा क्योंकि दिमाग के अंदर यही होगा कि वो तो यहाँ इस दुनिया में नहीं है। तो चलो कोशिश करते हैं, देखते हैं उनका ये वीडियो और रिस्पेक्ट पे करते हैं उन्हें अपनी ग्रेट अचीवमेंट्स जो उन्होंने अपनी लाइफ में की थी। मुझे पता नहीं स्टार बनने कैसे, अगर बन जाए तो उसको बचाने कैसे रखे। तो मैं सोच रहा हूँ वैसे स्टार्स देखना अपने इसको। हाय, दिस इज सुशांत सिंह राजपूत, यू आर वाचिंग एशियन पेंट्स वेयर द हार्ट इज। वेलकम टू माय Asian Pains Where the Heart Is. Welcome to my home. I was actually making a decision of getting this answer. I was shooting for a film in Budapest and I saw a video from there, and from there I decided to get this answer. And I was really, really waiting to get here to actually experience being in the sun. So guys, this is my living room. So I define my living room as a time traveling room because there are different stories here, condensed in different forms, talking about different history, future, everything. These pictures here are very interesting, fascinating, ancient pictures. And if you look closely into any other picture, it actually tells you a completely old, fascinating story. Guys, let me take you to a room where I actually think. Come. This is the telescope called Mirai 600, and you can see Saturn rings, Jupiter moons, and actually different galaxies, then Andromeda also, when the sky is clear. और जो है जो कि जो मैं कैसा भी हूँ वो मुझे एक जैसा ही ट्रीट करता है, तो फॉरेवरनेस की जो फीलिंग है वो रहती है सर। And used to get these miniature cars in Nodal School. And I got this Maserati, so I wanted to buy that car. And finally got that car. You so, got that car! Well, it's still, miniature still with me, and it still is very precious. So, guys, let me take you over the moon, both literally and metaphorically. These are pictures from NASA, actually. So this is when I visited. I got myself a uniform, by the way. I always wanted to be an astronaut. And then I talked myself into becoming a pilot. Then I said, okay, engineer. And then I was confused, so I thought that let's be an actor and be everything. So this is the first dream.
So one thing I always dreamt to have at my place was a projector. Anything that I really like watching, playing, but I always wanted to buy this, and I got myself this. It's the material of theory of drawing and material design and aspects. So it was a mix of everything. So it wasn't to follow in, okay, this thing is how much I guess I'm back to following it. But this thing is how I learned the concept of it. If you look around, you get a feel of it. And the kind of concoction that's there in my mind, that's all there, because it's just nothing. You know, it's everything. I don't know. Retro gaane ya latest music? Retro gaane. Real life stories ya science fiction? Science fiction. Actually, they are the same. Workout with Amir or reading, watching a movie with Nolan? Reading, watching a movie with Nolan. And then discussing and work, you know, while working out with Amir Khan, you know. Dal chawal ya salad? Dal chawal. Dal chawal. Moon watching or sunrise? Moon watching. If SRK came to your house, which movie will you show me? My first film. Because he had always been an inspiration, big inspiration. So I'll ask him to watch my first film, and then the second film, and then the rest of the films. Mm. Watching Asian Paints Where the Heart Is, welcome to my home. So friends, बहुत ही प्यारा वीडियो था, काश ये पहले देखा होता हमने, पर इस वीडियो के टाइम तो बार बार बैक ऑफ द माइंड में भूलने की बड़ी कोशिश कर रही थी, पर हो नहीं रहा था कि ये इतना हसमुख, इतना स्वीट, इतना मतलब देखने में प्यारा इंसान कैसे अपनी जान ले सकता है, मैं बिलीव नहीं कर सकती। जिस तरह से इतनी पॉजिटिविटी दिख रही थी, अकम्पलिशमेंट्स, जो कार ड्रीम की थी वो खरीद ली, वो इंसान क्योंकि उसकी कोई मूवीज चली गई हैं, इस वीडियो को देख के मैं बिलीव नहीं कर सकती कि क्योंकि मूवीज चली गई तो उसने डिप्रेशन में अपने आप को मार लिया, सुसाइड कर लिया। मेरे लिए डाइजेस्ट करने मैं डाइजेस्ट नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि इतनी पॉजिटिविटी थी इस इंसान में। और अगर आप देखो तो बीच बीच में इस एड में हिंट्स दे रहे थे कि मेरे को स्ट्रगल्स हुई हैं, मैं जो स्टारडम में पहुंचा हूँ बहुत स्ट्रगल से पहुंचा हूँ, और एक में ये भी बोला था कि मैंने बहुत मुश्किलें देखी हैं। तो आप देखो, अगर आपने वो मिस कर दिए, दो जगह पे अलग अलग वे में जब बोल रहे थे, खिड़की के पास मोस्टली, तब वही उन्होंने ये बात की थी जो मैंने नोट की थी। तो वो हिंट दे रहे थे कि लाइफ इजी नहीं रही मेरे लिए, जो भी मैंने अचीव किया बहुत हार्ड वर्क से किया है। तो जिसने स्ट्रगल देखी हुई है वो अब इस स्टेज में कभी हार मान नहीं सकता। तो आई जस्ट होप, मैं तो यही होप कर रही हूँ कि करेक्ट इन्वेस्टिगेशन होए और जस्टिस मिले अगर कोई फाउल प्ले है, क्योंकि इस वीडियो में इतना प्यारा इंसान, जिसकी इतनी स्वीट स्माइल थी, जिसने इतना अचीव कर लिया, वो इतनी जल्दी ब्रेक नहीं हो सकता। पर देख के कि उन्होंने इतनी अकम्पलिशमेंट की थी, इतनी अचीवमेंट की थी इतनी यंग एज में, और खुद उसको देख के बहुत प्राउड फील होता है, पर साथ में दुख भी होता है कि अब वो यहाँ पे हमारे साथ नहीं रहे। राइट, सो आई मीन ये जो एड है हमने ऑब्वियसली पहले नहीं देखी भी, और इस एड ने काफ़ी अच्छा काम किया है दिखाने का उनके लाइफ के बारे में, उनके घर को इंट्रोड्यूस किया, घर का दिखाया, क्या क्या घर में रखा हुआ है, लोगों को लास्ट में क्वेश्चंस दिए थे, वो भी अच्छे थे, मुझे अच्छा लगा जिसका आंसर था कि साइंस फिक्शन ज़्यादा पसंद है, क्योंकि हम लोगों को भी साइंस फिक्शन ज़्यादा पसंद है। और काफ़ी
मतलब एजुकेटेड लग रहे हैं एक्टर, एजुकेटेड हैं, बहुत अच्छी बात है कि एजुकेटेड हैं। कितना बड़ा वो रखा हुआ था जिससे देखने के लिए, टेलीस्कोप जो है, अच्छी बात है कि तारे देखने टेलीस्कोप में, सैटर्न के रिंग्स देखने, तो मतलब काफी जिस तरीके से किसी इंसान का घर है वो देख के आपको उसके कैरेक्टर का पता लगता है। काफी अच्छा घर था, साफ सुथरा था, एंटीक पीसेस थे और सिंपल था। साथ में उन्होंने फोटोग्राफ्स रखी हैं जो उनको अच्छी लगती हैं, जो उनकी चाहते थी, कार खरीदी उन्होंने लाइफ में, तो जो भी अचीव करना था अचीव किया है। और क्योंकि हर इंसान में कुछ, हर एक आर्टिस्ट जो होता है अपनी तरीके से घर बनाता है, तो आर्टिस्ट के हिसाब से देखना चाहिए कि आर्टिस्ट हैं उन्होंने कैसे अपने घर को रखा हुआ है, जो जो उनको लाइफ में, ह्यूमन बीइंग तो ह्यूमन बीइंग है, जो मटेरियल चीज़ें पसंद आई वो उन्होंने ली, तो ही काफ़ी खुश नज़र आ रहे थे, काफ़ी अपनी लाइफ को बता रहे थे, तो काफ़ी और दिखा रहे थे कि स्ट्रगल किया है, मेहनत की है, मेहनत करके अचीव किया, तो बहुत अच्छा लगा देखकर। अब ऐसे इंसान को देख के आपको डेफिनेटली ये क्वेश्चन आता है कि वो इंसान अपनी जान क्यों लेगा। और ऑफ कोर्स कई लोग कहेंगे कि देखिए ये तो सिर्फ ऐड थी, पर हर इंसान ऐड में अपने अपनी झलक देता है, अपने कैरेक्टर को दिखाता है। जो उन्होंने लास्ट में क्वेश्चंस के आंसर दिए वो उनके अपने आंसर्स थे, तो काफ़ी अच्छा लगा देख के। और दुख हुआ कि ऐसे अच्छे इंसान अगर कोई अपनी जान लेता है, ये मैं नहीं कह सकता, मुझे नहीं पता जान ली या नहीं है, मगर कोई अच्छा इंसान जब इस जिंदगी से जाता है तो दुख होता है। तो बहुत लोगों ने भी पहले कहा है कि जब भी कोई अच्छा इंसान जाता है तो दुख होता है, इंस्टेड अगर कोई बुरा इंसान जाए तो लोगों को फर्क पड़ेगा, मगर जो अच्छा इंसान होता है उसको हमेशा दुख होता है अगर कोई जाए छोड़ के। मगर ये बात सही है कि टायरेंट्स हैं, कई लोगों ने बहुत बुरे कर्म किए हैं, अगर वो जाते हैं तो ह्यूमैनिटी को शांति मिलती है, मगर इस वक्त जो है किसी अच्छे इंसान के जाने से डेफिनेटली बहुत दुख होता है। और ये आई होप कि जो गवर्नमेंट है, जो पुलिस है, वो आगे इन्वेस्टिगेट करें और पता करें कि क्या असल में हुआ है। और अगर किसी ऐसे अच्छे इंसान को डिप्रेशन हुआ है तो किस तरीके से ये अवॉइड कर सकते हैं कि और अच्छे इंसान लोगों को डिप्रेशन ना हो। मैंने एक में कहा था कि अगर आप डॉग रखें तो खुश होगा, उनके पास डॉग भी था। हाँ। तो मुझे इसमें बड़ा शौक हुआ कि जिस इंसान के पास घर में कोई पेट है डिप्रेशन के चांसेस काफी कम हो जाते हैं, क्योंकि डॉग में बहुत पावर है। वो जैसे बोल रहे थे कि वो हमेशा प्यार करता है, अनकंडीशनल लव है डॉग का। तो नहीं, और मैंने एक मिनट, मैंने कहीं कि कहा पता नहीं पढ़ा था कि किसी वीडियो में देखा था कि किस, हाँ एक वीडियो मैंने देखी थी जिसमें उनकी सिस्टर बोल रही थी कि वो डिप्रेशन में तो थे पर वो अभी लेटली काफी बोलने लग गए थे कि मेरी जान को खतरा है। ये सिस्टर ने बोला है, वो कह रहे हैं कि मेरी जान को खतरा है, मुझे कोई देख रहा है, कोई मुझे मारना चाहता है। तो वो कह रही थी कि इस टाइप की बातें वो करने लग गए थे। हाँ, तो हाँ, अगर आप किसी को उनके सिस्टर की इंटरव्यू हो तो वो देखना चाहेंगे, क्योंकि अभी तो हमने सुना है, बट अगर उन्होंने इंटरव्यू दी है तो इंटरव्यू डेफिनेटली देख के पता चलेगा वो क्या कह रही थी। मगर मैं तो इतना ही कहूंगा कि अच्छे इंसान के जाने से बहुत दुख हुआ, और अगर किसी तरीके से प्रिवेंट कर सकते हैं कि कितने अभी और लोग आएंगे जो फिल्म इंडस्ट्री में आएंगे, कितने अच्छे लोग होंगे, कितने अच्छे लोग आएंगे, और जैसे पहले कहा था अमेजोन, नेटफ्लिक्स, कितने हुलू वगैरह जितने सारे आ रहे हैं, अच्छे अच्छे लोगों को मौका मिलेगा। आई होप कि इस चीज़ को स्टॉप किया जाए। अगर डिप्रेशन है तो कोई तो लोगों को पता चलना चाहिए डिप्रेशन है, उनके आस पास जो लोग हैं उनको ख़त्म करनी चाहिए। तो बहुत दुख हुआ मेरे को, यही है आई होप कि पता चले कि हुआ क्या था और इस डिप्रेशन को रोका जाए। तो चलो फ्रेंड्स, चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। टिल देन प्लीज टेक केयर एंड बाय बाय। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो, ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।